नमस्ते माई डियर फ्रेंड्स, बिफोर प्राइम मिनिस्टर मोदी, अदर प्राइम मिनिस्टर्स एंड गवर्नमेंट्स अंडर देम, दे डिड नॉट केयर मच अबाउट द स्ट्रेंथ ऑफ इंडियन डिफेंस फोर्सेस, बट प्राइम मिनिस्टर मोदी इज वेरी पार्टिकुलर टू स्ट्रेंथन द इंडियन डिफेंस forces. So now Pokhran has become witness to trinity of India's Atam Nirbharta. Prime Minister Modi addressed India's decade-lay foundation stone of three semiconductor projects. This is in the process of strengthening defense forces. Roar of aircraft in the skies, bravery on ground, portend Naya Bharat, says Prime Minister Modi in Pokhran. Prime Minister Narendra Modi on Tuesday said that the roar of aircraft mid-air and the valor displayed on the ground during the Bharat Shakti exercise conducted in Rajasthan's Pokhran portend the new India. Prime Minister Modi, who witnessed the Tri-Service Exercise Bharat Shakti in Rajasthan's Pokhran on Tuesday, lauded the bravery of all three forces, the Army, Air Force and Navy. The scenes we saw today, the bravery of our three forces are wonderful. This roar in the sky, this battle on the ground, the cry of victory echoes in all directions. This is the call of a new India. If we want to make India viksit, then we need to reduce our dependence on others. That's why India is focusing on Atam Nirbharta in every sector, from edible oils to modern aircraft, Prime Minister Modi said at the exercise Bharat Shakti in Pokhran. Prime Minister Narendra Modi witnesses exercise Bharat Shakti at the Pokhran field firing range in Jaisalmer. At the exercise Bharat Shakti in Pokhran, Rajasthan Prime Minister Narendra Modi says India becoming self-reliant in defense needs is also a guarantee of confidence in the armies. At the time of war, when the armies know that the weapons they are using are their own and will never fall short, then the energy of the armies increases manifold. In the last 10 years, India has developed its own fighter aircraft. India has built its own aircraft carriers. C-295 transport aircraft are being built in India. Modern engines are also going to be manufactured in India. Some days the cabinet has taken another big decision. Now we are going to design, develop and manufacture the fifth generation fighter aircraft in India itself. Prime Minister Modi witnesses Bharat Shakti Tri-Service Exercise in Rajasthan. Prime Minister Modi along with over 30 delegates on Tuesday witnessed the Tri-Service Exercise Bharat Shakti in Rajasthan's Pokhran. Welcoming the guests, Indian Army Chief General Manoj Pandey said, "Today we are here to witness the display of the firepower capability of indigenous weapons and the operational readiness of all three defense forces. Today Tri-Service will showcase the key equipment and weapon system. Also watch the video clip regarding this Bharat Shakti exercise." Watch this video on exercise Bharat Shakti Pokhran, Rajasthan. Prime Minister Modi
has come to witness this wonderful exercise of tri services. है भारत शक्ति का अवलोकन करेंगे. अपने आप में ये कार्यक्रम बेहद महत्वपूर्ण है. भारत की रक्षा क्षेत्र में सामर्थ्य का, आत्मनिर्भर भारत का, तीनों सेनाओं की रक्षा क्षमताओं का ये संयोजित प्रदर्शन है. भारत यहाँ उपस्थित अन्य गणमान्य विभूतियों का आप सबका बहुत बहुत स्वागत है. माननीय प्रधानमंत्री जी के गरिमामयी सानिध्य से हम सभी गौरवान्वित हैं. थल सेना अध्यक्ष महोदय से निवेदन कि वो माननीय प्रधानमंत्री जी को एक्सरसाइज भारत शक्ति के उपलक्ष्य में स्मृति चिन्ह भेंट करें. धन्यवाद महोदय. माननीय प्रधानमंत्री जी से एक्सरसाइज भारत शक्ति आरंभ करने की अनुमति चाहते हैं. इसके आगे टारगेट ग्रुप चार दुश्मन का कमांड और कंट्रोल सेंटर. इसके दाहिने टारगेट ग्रुप पांच दुश्मन के रिजर्व टैंक्स. एरो की तरफ ले जाएं, स्क्रीन से थोड़ा बाहर. अब अपना ध्यान आधा दाहिने ब्लैक स्क्रीन के पास खुली जमीन पर ले जाएं, जहां छह ग्रेट लॉन्चर्स फायर करने के लिए तैयार हैं. ये रॉकेट सिस्टम कुछ ही देर में टारगेट लॉक होते ही अपने रॉकेट के विनाशकारी फायर से तकरीबन 18 किलोमीटर दूर दुश्मन के कमांड और कंट्रोल हेडक्वार्टर्स को बर्बाद करेंगे. फायर से बर्बाद कर दिया. सिस्टम्स हैं जिनको फायर करने से पहले गन एरियाज में युद्ध अभ्यास में पहली बार किया जा रहा है. ये सारे ब्रिजिंग सिस्टम भारतीय थल सेना की उच्च कॉम्बैट इंजीनियरिंग काबिलियत का बेहतरीन उदाहरण है. अब आप अपना ध्यान बाएं ले जाएं, जहां रेकी दस्ते की सूचना के आधार पर आर्मर्ड और मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री की टुकड़ियां आगे बढ़ती नजर आएंगी. इसमें शामिल सारस इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकल BMP-2 इसके दुश्मनों का विनाश करता आया है और युद्ध की इन्हीं परंपराओं से प्रेरित मेन बैटल टैंक अर्जुन शत्रु की विनाश लीला रचते हुए. अब आप अपना ध्यान ऊपर की तरफ ले जाएं तो देख पाएंगे थल सेना के दो और वायु सेना के दो एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर या LH Mark 4 वेपन सिस्टम इंटीग्रेटेड, जिसे रुद्र कहते हैं. ये आम हेलीकॉप्टर हमारे मैकेनाइज्ड के साथ एक कैवलरी की तरह फायर सपोर्ट देता है और थर्ड डायमेंशन से दुश्मन के ऊपर भारी मात्रा में क्षति पहुंचा सकता है. हेलीकॉप्टर के प्रलयकारी प्रहार में शिव तांडव रचते हुए दुश्मन टैंक और हेवी व्हीकल कॉलम को पूरी तरह नेस्तो नाबूद कर दिया है.
गैप को ब्लॉक करने के लिए ब्राउन रिज के दाहिनी तरफ आत्मनिर्भर भारत अभियान से प्रेरित 7.62 मिलीमीटर मीडियम मशीन गन, 30 मिलीमीटर ऑटोमेटिक ग्रेनेड सिस्टम, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल कॉन्कर और 81 मिलीमीटर मॉर्टर। ये सभी हथियार अपने डायरेक्ट और इनडायरेक्ट फायर से दुश्मन को टारगेट ग्रुप 6 तथा 8 में बर्बाद करेंगे। देवी और सज्जनों, अपना ध्यान इन्फेंट्री वेपन्स की तरफ ले जाएं। अपने नजदीकी सटीक प्रहार से दुश्मन पर कहर बनकर टूटते हमारे इन्फेंट्री के शूरवीर आधुनिक उपकरणों नेट फायर कर रहा है। इसका एंटी थर्मल एंटी लेजर सबके धुआं टैंक को छुपा दे रहा है। इसके अलावा MP90 टैंक में इंटीग्रेटेड मोबाइल कैमोफ्लेज सिस्टम यानी IMCS लगाया गया है। आप इस टैंक का एक उदाहरण अपने दाहिने स्टार्टअप को प्रोत्साहित किया। सेना में खरीद के हमारे सैनिक परिवारों ने आधुनिक रक्षा क्षेत्र की जो तस्वीर है वो सामने आई और प्रधानमंत्री ने इस लाइव फायर और जो युद्धाभ्यास है, कौशल अभ्यास है, उसको देखा। कार्यक्रम था, इसको देखा। और जिस निर्भर भारत हम सब करते हैं, विकसित भारत जैसे प्रधानमंत्री ने बिल्कुल ठीक कहा, विकसित भारत तभी हो सकता है जब भारत आत्मनिर्भर हो सुरक्षा के मामले में। और ये जो युद्ध अभ्यास है ये इंडिजिनस यानी भारत में बनाए गए सारे के, चाहे वो हेलीकॉप्टर्स है, चाहे वो है फिक्स्ड विंग एयरक्राफ्ट है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वंडरफुल वीडियो। नमस्ते माई डियर फ्रेंड्स, थैंक यू।